बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम टू यू ऑल। स्टार्टिंग विद द नेम ऑफ अल्लाह हु इज़ मोस्ट मर्सीफुल बेनिफिशेंट ऑफ ऑल। आई एम बैक विद माई न्यू लेसन एंड द टॉपिक इज माई बैंक अकाउंट। आई एम योर इंग्लिश टीचर एंड आई वॉन्ट टू से समथिंग बिफोर स्टार्टिंग टूडेज लेसन। वन पॉजिटिव थाट कैन चेंज योर होल डे, सो ऑलवेज थिंक पॉजिटिवली। Let's start today's lesson. My bank account. This lesson is for first year Hyderabad board and the subject is English. First of all, we will learn the desired learning objectives. Students will be able to read the story, to memorize its theme, to tell the summary of the story. We will know something about the author. Stephen Leacock was a Canadian teacher, historian, writer, and humorist. In his era, he was the best-known English-speaking humorist in the world. He is known for his light humor along with criticism of people's follies. He was born in UK, but he was migrated to Canada with his parents at the age of 6. He did well in school and graduated in 1887 and received bachelor's degree from University of Toronto. He is author of more than 30 books of light-hearted sketches and essays. Stephen Leacock, who was a world-famous humorist, and he is known for creating humor. It is amazing to know he was died of throat cancer in 1944. The Boy I Left Behind Me, unfinished his autobiography. It means he was writing down his autobiography when he was died of cancer. This book was completed and published in 1946, in which his whole life incidents were written. Okay students, you have learnt about Stephen Leacock. अपनी फ़नी, अपनी मज़ाहिया writing की वजह से वो पूरी दुनिया में famous हैं, और जब हम उनकी स्टोरीज़ और उनके एसेज को पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि स्टीफन लीकॉक वॉज अ लेमैन। वो इतने ज़्यादा सिंपल और फुलिश पर्सन थे कि उन्हें रियल लाइफ के बारे में कुछ भी पता नहीं था, लेकिन जब उनकी रियल हिस्ट्री हम पढ़ते हैं तो ही वॉज अ लेक्चरर, हिस्टोरियन, मतलब हिस्ट्री पर उन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी। सो लेट्स स्टार्ट टूडेज स्टोरी। द इंट्रोडक्शन ऑफ टूडेज स्टोरी, माई बैंक अकाउंट, is written by Stephen Leacock. He is one of the most popular mockers and article writer. Mockers mean a person who is very much expert in creating pun and fun and humor in his writing. His witty articles, again it means articles which are not serious, they are humorous in a way, are the best example of sardonic mockery. Sardonic mockery is a technique of creating fun in writing. So his way of writing was sardonic. The most of his stories like Brown Eyes, Freedom Cost, Behind the Table are written in first person style. So we have to stop here to know what is first person style. My bank account is also written in first person narration, in which the author uses I for description. The essay started, when I go into a bank, I get frightened. The clerks frighten me, the desk frighten me, the sight of the money frightens me, everything frightens me. It means the writer is showing the story is happening to him. As we all know that Stephen Leacock was a great orator. How can he be so stupid and foolish? He just used I or first person narration to make the story more interesting and realistic. It was not a true story. It is just an idea and it is created by Stephen Leacock's mind. So before reading today's story, we will know about the summary and the short story of the real story. Okay, our author had a particular kind of fear about banks. Every time he entered a bank so to do business, he felt awfully frightened. The author was afraid of banks, but he had to go to bank as he
received a raise in his salary. ओके स्टूडेंट्स, जो ऑथर स्टीफन ली कॉक, उसने ये शो किया है स्टोरी में कि उसको बैंक्स के से एक ख़ास किस्म का फियर है. लेकिन आपको पता है कि हम सब इन अ वे किसी न किसी तरह बैंक्स के साथ कनेक्टेड होते हैं. तो हम जितना अवॉइड करें इस जगह को जाने से, हमें बैंक्स जाना पड़ता है. लेकिन यहाँ पर स्टीफन ली कॉक को बैंक इसलिए जाना पड़ा कि उसकी सैलरी में एक अनएक्सपेक्टेड रेज हुआ था, सैलरी बढ़ी थी, तो वो सेविंग के बारे में सोच रहा था. As he entered the bank, his fear overtook him. और जैसे ही वो बैंक में दाखिल हुआ तो उसके फियर ने उसको ओवरकम कर लिया, काबू कर लिया. In this panic, the author made number of stupid mistakes. Obviously, ऐसी सिचुएशन हम में से बहुत सारे लोगों के साथ हुई होगी कि mostly जिस चीज़ से हम फियर फील कर रहे हैं उसी सिचुएशन का हमें अक्सर सामना करना पड़ जाता है. अब जैसे ही ऑथर ने अपने आप को बहुत कॉन्फिडेंट साबित करते हुए बैंक में एंट्री दी है, तो साथ ही उसके फियर ने उसको ओवरकम लिया और उसने सर्टन किस्म की स्टूपिड मिस्टेक्स करना शुरू कर दी. ही एंटर्ड द बैंक एंड डिमांडेड टू सी द मैनेजर अलोन. सो द फर्स्ट फुलिश एक्ट विच ही डन इन द स्टोरी, ही वॉन्टेड टू सी द मैनेजर अलोन. ऐसे लग रहा था जैसे बहुत कुछ सीक्रेट काम होने वाला है. इवन बैंक जो क्रू था उन्होंने सब ने उनको जो है वो एक सीक्रेट एजेंट भी समझना शुरू कर दिया कि जैसे वो कोई डिटेक्टिव है. द ऑथर वॉज टेकन टू अ प्राइवेट रूम. द मैनेजर वॉज कन्विंस्ड दैट द ऑथर वॉज मिलियनियर हु विश टू डिपॉजिट मिलियंस ऑफ डॉलर्स. इसके साथ साथ जो नेक्स्ट थॉट उनके जहन में आया, पहले तो उन्होंने सोचा कि शायद वो कोई डिटेक्टिव है. उसके बाद उन्होंने ये सोचा कि शायद वो बहुत ही कोई अमीर आदमी है और उसके पास बहुत ज़्यादा मनी है और वो उसको सीक्रेट रखना चाहता है और कुछ सीक्रेट बैंक अकाउंट ओपन करना चाह रहा है. बट द मैनेजर वॉज वेरी अपसेट व्हेन ही लर्न दैट द ऑथर वॉन्टेड टू डिपॉजिट $56. द ओनली अमाउंट ही हैड वॉज $56 एंड ही वॉन्टेड टू डिपॉजिट इट दैट ही वुड डिपॉजिट $50 एवरी मंथ. और ना सिर्फ वो बैंक ओपन ही इतनी अमाउंट से करना चाह रहा है बल्कि $56 एवरी मंथ वो डिपॉजिट करवाएगा. क्वाइट ऑब्वियसली द मैनेजर वॉज इरीटेटेड एंड डायरेक्टेड हिम टू द अकाउंटेंट. अब उसकी इस बिहेवियर से मैनेजर बहुत बुरी तरह इरीटेट हुआ और उसने उसको डिसलाइक किया और उसको डायरेक्ट अकाउंटेंट के पास भेज दिया सो दैट हिज अकाउंट कुड बी ओपेंड. क्योंकि अकाउंट खोलना जो है वो अकाउंटेंट का काम है, तो मैनेजर से मिलने की कोई रीज़न नहीं बन रही थी. सो दैट्स वाई उसने उसको अकाउंटेंट के पास भेज दिया, विच वॉज ड्यूली डन. और उसका अकाउंट बहुत जल्दी से ओपन हो गया. आफ्टर हैविंग डिपॉजिटेड $56, द ऑथर वॉन्टेड टू विदड्रॉ $6 फॉर हिज करेंट यूज. अब जैसे ही उसका अकाउंट ओपन हुआ तो उसने रियलाइज किया कि ही डिड नॉट हैव इवन मनी टू स्पेंड होल द मंथ. So he decided to withdraw $6 for his pocket money for his current use. In his nervousness, because the author was very nervous while acting and behaving in the bank, the author made a blunder. Blunder means a very big mistake. So instead of writing a check for $6, he had written $56. So उसने क्या ब्लेंडर किया यहाँ पे कि उसने $6 विदड्रॉ करवानी है और यहाँ उन्होंने $6 की बजाय $56 लिख दिए, अगेन बाय मिस्टेक. द अकाउंटेंट लुक्ड एट हिम इन एस्टोनिशमेंट एंड आस्क्ड इफ ही वांटेड टू विदड्रॉ ऑल हिज मनी. ओके, जैसे ही अकाउंटेंट ने उससे पूछा कि सारी रकम आप लेना चाह रहे हैं, तब उसने अपनी मिस्टेक को रियलाइज किया. द ऑथर रियलाइज हिज मिस्टेक. कहाँ पर ऑथर ने अपनी मिस्टेक को रियलाइज कर लिया बट वॉन्टेड टू कवर अप हिज स्टूपिडनेस. लेकिन अब मजीद अपने आप को वो स्टूपिड साबित नहीं करना चाह रहा था. सो ही रिप्लाइड ही वॉन्टेड टू ड्रॉ ऑल हिज मनी. येस, ही सेड ही वॉन्टेड टू ड्रॉ ऑल हिज मनी. और उसने कुछ ऐसा जेस्चर दिया कि अब वो एनी मोर इस बैंक के साथ अपना बिजनेस नहीं रखना चाहता, मतलब ही इज़ नॉट हैप्पी वाइल विजिटिंग हेयर. ऑथर वॉज फीलिंग मिजरेबल एंड ही वॉन्ट टू रश आउट ऑफ द बैंक. ऐसा सब कुछ करते हुए वो बहुत ज़्यादा हरीश था, हर काम बहुत जल्दी कर रहा था कि जल्दी जल्दी से सब हो और मैं इस बैंक से बाहर निकल जाऊँ. देन ही रिसीव्ड हिज मनी. जैसे ही उसने अपनी मनी वहाँ से रिसीव की, ही रश आउट ऑफ द बैंक. एज ही डिड सो अ लाउड बस्ट ऑफ लाफ्टर वेंट अप टू द रूफ ऑफ द बैंक. अब जैसे ही वह जल्दी से बैंक से बाहर निकला, देयर वॉज अ लाउड लाफ्टर.
सब ने बहुत ज़ोर से हंसना शुरू कर दिया और एंड दैट वॉज द एंड ऑफ द स्टोरी. सो वी विल टर्न आउट द पेज नंबर एस द बिग डोर. दिस इज इन पेज नंबर 43, लास्ट पैराग्राफ. एज द बिग डोर स्वंग बिहाइंड मी आई हर्ड द साउंड ऑफ अ रोर ऑफ लाफ्टर दैट वेंट अप टू द रूफ ऑफ द बैंक. Since then, I use a bank no more. That was the last day when the author visited the bank. I keep my money in my pocket, my savings in silver dollars in a sock. और वो उसकी जो saving place थी वो ज़्यादातर उसकी pocket और उसकी socks थी जहाँ वो money save करता था. उसके बाद उसने दोबारा bank को visit करने के बारे में सोचा भी नहीं था. So your homework to do. Read the story from pages 41 to 43 and share your thoughts that whether you enjoy it or not. So in today's lesson, we have learned about the story, introduction, summary and some chunks from the story. In our next lesson, we will learn question answers and MCQs. Thank you very much and be prepared for it. Allah Hafiz.